लोगों को मैं दिखाते चलूँ। आज मौसम फिर से बूंदाबांदी हो रहा है। हम बकरियाँ चराने आए थे। ये हमारे बच्चे लड़के सब परेशान हो चुके हैं और घर बहुत दूर है, रहे थे और भूखे हो गए हैं। ये बच्चे का बात भाईजान, ये बड़ा सा टिकटॉकर है, इसको लाइक करो, फॉलो करो, रिपोस्ट लगाओ, बिल्कुल मोहब्बत वंडियों से संगात इंशाल्लाह ताला असा वाला दूसरी वीडियो ते तो को मिल वैसे ठीक है भैया। मैं मत कर मैं छोटी टिकटॉकर आप लोग का कोई बड़ा टिकटॉकर नहीं। ये देख सकते हो मेरे बकरी हैं, 2 ये हैं और 3 ये हैं, बस यही मेरे हैं और बाकी जो हैं वो लोगों के हैं, मेरे नहीं हैं। और मेरे बकरियों के लिए आप 1 लाइक कर दें। ये छोटा बच्चा है, ये इसका है। मौसम ख़राब हो चुका था, बूंदाबांदी का मौसम बन गया और बारिश का भी मकाम है, लेकिन अब मैं क्या करूँ, निकाल दूँगा घर के और मैं घर की तरफ जा रहा हूँ क्योंकि कुछ लोग रखते हैं और फिर रास्ते में जा रहा हूँ पास, क्योंकि मेरे पास 20,000 का मोबाइल है। मैं आवाज़ खा जाएगी तो मेरा मोबाइल का भी नुकसान हो सकती है, फिर नहीं है मेरे पास। मौसम बहुत ख़राब है, बारिश की मकाम है, इसलिए बकरियों को और करीब ले जा रहा हूँ घर के। और 1 घंटा हो गया या आधा घंटा हो गया, घास खाते हैं और अभी जा रहे हैं, जिधर जाते हैं रुक जाते हैं खुद ही, फिर हम के पास चरा लेते हैं। और आपके पास क्या है? तितर का बच्चा, तितर का बच्चा सिवी उठा के ले जा रहे हैं। ये घर में चारा इसको खिलाएंगे। अच्छा, ये घर में बहुत खाएगा, रज कर कहीं खाएगा। ठीक है। ये देखो बच्चा, ये छोटा सा बच्चा, ये देखो, ये है भाई तितर का बच्चा। आगे आप लोगों को हम मौसम करवी और क्या नज़रे दिखाते हैं कि वो क्या हो गया मौसम का। कुछ देर में ये भी हम व्लॉग में शामिल इंशाल्लाह कर देंगे, क्या हो गया क्या नहीं। अगर रात हो गया तो फिर भी आप लोगों को मैं व्लॉग का दिखा दूँगा। व्लॉग दिखाएंगे हम पूरा इंशाल्लाह, देख सकते हो जो खूबसूरत चिमटे हैं। फिर हम आप लोगों को ये दिखाएंगे बारिश होगा या नहीं होगा। हाय